आज बनाए मैंने कीमा करेले। सबसे पहले मैंने कीमा को तैयार कर लिया। इधर मैंने थोड़ा सा देसी घी में ज़ीरा ऐड किया, प्याज और लहसुन ऐड किया, साथ ही मैंने कीमा ऐड कर लिया, टमाटर और अदरक का इधर मैंने पेस्ट ऐड किया, थोड़े से खड़े मसाले ऐड किए, मसाले ऐड किए और इसमें मैंने थोड़ा सा अनारदाने का पेस्ट डाला, इसका बहुत मज़ा आता है। साथ मैंने इधर करेलों को फ्राई कर लिया, उसमें मैंने प्याज और टमाटर डाल के कीमा ऐड कर दिया और इसको दम पे लगा दिया। बहुत अच्छा बना था, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना। और अगर आप लोग को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।